Good morning, children. How are you all? I hope all you are good and safe at home. Myself, Farah Tanveer, and I'm your Max teacher. Now you're in fourth standard, now student. So our fourth standard, first class of mathematics is looking back. आज हम क्या पढ़ेंगे? Looking back. Our first chapter name is looking back. In that, write the numbers name of the following numbers. यहाँ पर देखिए पेज नंबर इन दैट चैप्टर पेज नंबर 9 फर्स्ट बिट. यहाँ पर आपकी फर्स्ट बिट कौन सी है स्टूडेंट्स? यू हैव टू राइट द नंबर नेम. यहाँ पर आपको क्या है देखिए, राइट द नंबर्स of the following numbers. Okay, यहाँ पर देखिए आपको digits है 5 5 5 0. ये आप इसका number name कैसे लिखेंगे students? First you have to know the value of a digit. अगर आपको ये नंबर्स की वैल्यू ईजिली मालूम है तो यू कैन राइट ईजिली द सोल्यूशन ऑफ दिस क्वेश्चन. सो फर्स्ट यू हैव टू रिमाइंड द प्लेस वैल्यू ऑफ इंटरनेशनल इंडियन प्लेस वैल्यू सिस्टम. ओके, हैव अ लुक ऑन दिस टेबल. Ones, in that ones, tens, hundred, here thousand, thousand, ten thousand, lakhs, lakh, 10 lakhs, next crore, crores, 10 crores. यहाँ पर आप क्या कर रहे हैं? How many numbers are there? 1 2 3 4. So you have to write from your left hand side. 0 0 5 5 5. Okay, so what is the place value of this 5000? So you can write easily ones, tens, hundred, thousand. How many thousand is there? 5e5 thousand, 5000, 550. Okay, next we'll do the second thing also. Second question is second number is 1 2 5 6. How many digits are there? 1 2 3 4. 6 5 2 1. What is the place value of 1000 only? How many thousand are here? Only 1 1000 200. 56. Okay. Next, third, four digits is there. 4002. यहाँ पर इंडियन प्लस वैल्यू है तो आपको नंबर्स ईजिली मेथड के लिए आप जब कभी भी आपको ऐसा नंबर्स नेम लिखना है तब आप ये इंडियन प्लस वैल्यू डाल के नीचे डिजिट्स अगर डालें तो यू कैन राइट ईजिली, आपको अच्छे से समझ में आ सकता है और यू कैन फॉरगेट द प्लेस वैल्यू ऑफ द डिजिट्स. आप भूल नहीं सकते जो कि एक डिजिट की प्लेस वैल्यू होती है. ओके, फर्स्ट एंड सेकेंड क्वेश्चन वी विल फिनिश.
third question. What is your third question? 4002. One stands 100. How many hundred? One stands 100,000. 4,000. Zero is nothing. Okay, zero is nothing. 4,002. यहाँ पर zero की कुछ value नहीं होती है. That's why we are writing only 2. 4,002. Next, one stands 100. The place value of 8 is 1000. So, EIGHT 8, 1000, THOUSAND, 1000, 8, 100, 50, 2. The next thing. Again, you have to count the place value of a digit. 1 stands 100,000. After 3, you have to write, put the comma. How many thousand in here? 2. 2,300. 23. Okay, children. Next, first section is here. यहाँ पर first section में क्या दिया गया था? Number आपको digits दे दिया गया था. उसके आपको names लिखना था. आपको ये समझ में आ गया ना? Okay. Now second section. हमारा second section क्या है? In page number 9 only, write the numerals for the फॉलोइंग नंबर्स नेम. यहाँ पर ये फर्स्ट सेक्शन में क्या दिया गया था? नंबर दे दिया गया था. अब अपने को क्या लिखना था? नंबर नेम. अभी सेकेंड सेक्शन में जो है, यहाँ पर आपको दिया गया है नंबर नेम, तो आपको लिखना है नंबर. ओके, फिगर में लिखना है आपको. So, write the numerals for the following numbers name. First question is, eight thousand seven hundred and 63. यहाँ पर देखिए आप 8,000, not 80, it's 8 only. So 8, where is 1000, where is the place of 1000? Here, 8,700. 7 is the place value of 100 and 63. So the answer is 8,763. Is it simple now, students? अगर यहाँ पर आप ऐसा बॉक्स बना लेके ईजिली मेथड में लिखोगे तो यू कैन बेटर अंडरस्टैंड दैट प्रॉब्लम्स. सेकेंड क्वेश्चन इज 2005. अभी यहाँ पर आप बोलोगे 2000. वेर इज द प्लेस ऑफ 2000. अभी यहाँ पर 100 नहीं है, ओनली सिर्फ 5 वन्स प्लेस. 5 इज ऑन वन प्लेस ओनली. सो 005. सो 2005. तो इसका फिगर क्या होगा? 2005. ओके, लाइक दैट 7000.
500. And 2. Seven thousand five hundred and two. Now question number D. 5,600. अभी इसको आप कैसे लिखोगे? 5,000. हाउ मेनी डिजिट्स आर इन थाउजेंड्स? फोर. तो 5,600. वन स्टैंड हंड्रेड थाउजेंड. ओके. क्वेश्चन नंबर ई. 9,366. अभी यहाँ पर इसकी प्लेस वैल्यू देखिए आप. 9,366. फर्स्ट आपको नंबर दिया गया था, उसका नंबर नेम लिखना था. अभी सेकेंड सेक्शन में आपको नंबर्स नेम दिए, वहाँ पर आपको सब फिगर में लिखना था. क्लियर एवरीवन? ओके. फर्स्ट बिट वी विल फिनिश, सेकेंड बिट वी विल फिनिश. नाउ थर्ड बिट. व्हाट इज योर थर्ड सेक्शन? फिल इन द मिसिंग नंबर. अभी आपको क्या करना है? फिल इन द मिसिंग. मिसिंग मीन्स वॉट? जहाँ पर स्पेस एम्प्टी है वहाँ पर आपको क्या करना है? वो बॉक्स आपको फिल विद द करेक्ट एंड राइट नंबर. यहाँ पर देखिए आप, फिल इन थर्ड सेक्शन. योर थर्ड सेक्शन इज फिल इन द मिसिंग. यहाँ पर आपको नंबर दे दिए हैं एक लाइन में, ऑर्डर में. वहाँ पर आपको मिसिंग नंबर्स है, तो यू जस्ट हैव टू फिल दैट बॉक्सेस. सो ये फर्स्ट बॉक्स इज 6235 6236. एम्प्टी बॉक्स इज देयर. टू बॉक्सेस आर देयर ना. 6239. After 33, 6,237. After 6,238, 6,238, 6,236. After 36, 6,237. After that, 6,238. Like, you have to complete this box. 8,333. After 33, 8,333. After 33, 8,334. Next, 8,335. Next, 35, 36. 8,336 is already is there, no need to write. After 36, 8,337. Okay. C section. 4,580. Again we have the empty box. Two boxes is there. 4,583. Seven double five three. Boxes is there.
7756. ओके, यहाँ पर देखिए आप 4580. 4580 के बाद क्या आता चिल्ड्रेन? 81. आफ्टर 81, 4582. 83 इज ऑल्सो देर, ऑलरेडी इज देर 83. 4584. डन. नेक्स्ट डी क्वेश्चन, 7552 इज ऑलरेडी देर आफ्टर 7552. 7553. नेक्स्ट 7000, यहाँ पर क्या आएगा? 54. 7555. ओके चिल्ड्रेन, क्वेश्चन ई, 9369. एम्प्टी बॉक्स इज देयर अगेन. चलिए अब यहाँ बोलिए 9369. तो अभी यहाँ पर क्या आएगा? 9369 ना, आफ्टर 69 70. 9371. Done. Three questions we will finish today. In your homework, copy down in your notebooks. Homework. Your today's homework is you have to write the number name. Okay. So this is your today's homework. Copy down your homework, okay? If you have any doubts, so you can contact us. Stay safe, stay at home. Bye.